ठीक है। 9 तारीख को आप लेके गए थे दवाइयाँ। ठीक है। अभी बाकी सब चीज़ों में खांसी को छोड़ करके बाकी सब कैसा है? एक तो मेरे को सर से चलता, वो भी नहीं चलता। ठीक है। वो भी ठीक है, आराम उसमें भी। सर में दर्द भी नहीं रहता। नाक जो बहती थी वो भी बहुत कम हो गई। पर ये कूलर वगैरह आके सोने तक तो परेशान हो जाए। मतलब पहले से मान के चलेंगे आपको 50% रिलीफ है? हाँ, है ना? काफ़ी आराम। एक बार खुराक में काफ़ी आराम है। ठीक है। तो दोनों चीज़ के चार्ज। और कितने साल से थी प्रॉब्लम आपकी? 2002 और खांसी में कितना आराम है? खांसी में काफ़ी आराम हैं? काफ़ी आराम। ठीक है। चलो करता हूँ मैं इसका, हो जाएगा ये भी ठीक। इसका तो बन जाएगा। अभी फिर हम इसको चेंज नहीं करेंगे, मैं इस चीज़ आपको रिपीट कर देता हूँ, ठीक है।